आप जानते हो हम छींक छींक कर तूफान ला सकते हैं? सुनकर चौंक गए ना? सब्सक्राइब करो, बताते हैं। दरअसल एक रिसर्च में पता चला है कि जब हम छींकते हैं उस समय हमारी नाक से लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा निकलती है। ये तो लगभग वंदे भारत की स्पीड के बराबर है। अब आप सोच रहे होंगे कि इतनी तेज स्पीड में हवा निकलती है तो तूफान क्यों नहीं आता? दरअसल ऐसा इसलिए नहीं होता क्योंकि हम जब छींकते हैं वो सिर्फ 1 सेकंड के लिए छींकते हैं, इससे पत्ता भी ना हिलने का। तूफान लाने के लिए कम से कम पता नहीं कितने लोग लगेंगे। खैर, हमारे पड़ोसी अंकल तो रोज कर तूफान ही ला देते हैं। अब आप भी लाओ लाइक्स का तूफान। जय हिंद, जय श्री राम।